वो कुएं में एकदम नीचे पहुंच चुका है। आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों, नीचे देखते हैं इस टॉर्च की मदद से। और देखो जो स्पीकर है वो कुएं के पैंदे में रखा हुआ है। और भाई कुआं जो है वो इतना गहरा है कि मेरी आवाज देखो कितना गूंजती है इसके अंदर। और इसमें कुछ कबूतर भी है क्या? अरे यार इसमें कबूतर है, बट इनको कोई नुकसान नहीं हो कबूतरों को, आप इसी टेंशन ना लो। इतना तेज मैंने बढ़ाई नहीं आवाज। चलो फुल कर दें एक बार में। 3 2 1। अरे यार देखो टॉर्च की मदद से दिख जाएगा स्पीकर। ये देखो स्पीकर रखा हुआ है नीचे और कितना तेज आवाज आ रही है, गूंज रही है पूरी आवाज। जो माइक है ना वो मेरे मुंह के पास है। जो माइक है ना भाई, जो माइक है वो मेरे मुंह के पास है, लेकिन स्पीकर देखो कितना नीचे है। और फिर भी देखो मेरी आवाज नहीं सुनेगी, उसकी आवाज ज्यादा सुनेगी। थोड़ा एफर्ट तो करना पड़ता है, लेकिन क्या मजेदार बजता है। और इसके अंदर देखो कैसा साउंड सुनता है भाई। कबूतरों का भी आज तो पार्टी हो गई हुई है ना, पूरा मनोरंजन देखो। अरे यार कैसे ऊपर आता है ये, देखा आपने? अरे वाह यार, लेकिन जब बज रहा था ना